तो है गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। और इसी के साथ हम लोग आए अभी मिर्जा चौकी का स्टेशन। ये है गाइस, यहाँ पे अभी ट्रेन से रिंग गियर आ रहा है गाइस। 2 बंदे आए हैं और 2 बंदे उधर है मशीन का। तो चलिए दिखाते हैं एक्सावेटर का रिंग गियर है गाइस। आने दीजिए ट्रेन, इसके बाद आपको दिखाते हैं। तो गाइस यही है रिंग गियर। अभी तो आ गया टाटा अटाची का है। इसको हम लोग अभी ठेला पे लोड करके ले जाएंगे गाइस। बहुत वजनदार था गाइस, 2-4 बंदे में नहीं हुआ, 5-6 बंदे लगे थे गाइस। तो इसी के साथ गाइस फॉलो लाइक जरूर कर।